अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्थ केयर पार्टनर। तो कैसे हैं आप सब? मैं हूं डॉक्टर आकिब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है मैं आपके लिए हेल्थ से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेके आता हूं। तो ऐसे ही आज वीडियो और प्रोडक्ट लेके आऊँ जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आज की वीडियो में हम इस प्रोडक्ट के फ़ायदे नुकसानात और इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका जानेंगे, जिससे आपको आपके बच्चों को फ़ायदा और नुकसान नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं वीडियो की तरफ। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और साथ लगे बेल आइकॉन पे क्लिक कर दें, ताकि मेरी आने वाली हर अच्छी वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। शुक्रिया। और अगर आप किसी मेडिसिन के मुतालिक इन्फॉर्मेशन चाहते हैं या किसी भी प्रोडक्ट के बारे में वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप कमेंट लाजमी कर दिया करें, ताकि आने वाली वीडियो आपकी राय के मुताबिक बनाई जा सके। आज जो प्रोडक्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। ये कोफर ड्रॉप है। 20 ml ड्रॉप होता है। इसमें जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है वो आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट है। आईवी लीफ ये एक हर्बल प्रोडक्ट है, यानी इसमें जो आईवी लीफ है, पत्ता है, उसका एक्सट्रैक्ट डाला गया है। ये इसके ऊपर भी बना हुआ आप देख सकते हैं। अगर इसकी यूजेस की बात करूं, किन कंडीशन में यूज़ होता है और बच्चों में इनकी कितनी डोज सही रहेगी, तो आपको इस वीडियो में बताता हूं। सबसे पहले इसकी हम देख लेते हैं इसकी प्राइस क्या है। ये आपको मार्केट में फार्मास्यूटिकल जो कंपनी हिल्टन कंपनी इसको बनाती है, और इसकी जो प्राइस है वो 322 है। और ये कंपनी एक मल्टीनेशनल कंपनी है जिनकी मेडिसिन की एफिकेसी काफ़ी अच्छी होती है। और ये एक हर्बल प्रोडक्ट है, यानी इसका इतना नुकसान भी नहीं है अगर आप बच्चों में भी यूज़ करवाएं। और अगर बड़ों के लिए यूज़ करवाना है तो उस सिरप पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप मेरे अकाउंट में जाके देख सकते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं किन कंडीशन में यूज़ होता है। इसमें जो आईवी लीफ है उसका काम है, आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट उसका काम है कफ़ को रिलीफ, कफ़ से रिलीफ देना। वो कफ़ बलगम वाली हो चाहे ड्राई कफ़ हो, तो दोनों खांसी जिस किस्म की भी हो, बलगम वगैरह हो, रेशा हो या ड्राई कफ़ हो, तो दोनों में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और दूसरा ये ब्रोंकोडाइलेटर के तौर पर भी काम करता है, यानी आपकी जो ब्रोंक्यूल्स में जो फेफड़े की नाली हैं, आपको सांस लेने में दुश्वारी होती है, तो उनमें जो स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से ना तो बलगम निकलती है और ना ही सांस ठीक से लिया जाता। दुश्वारी होती है बच्चों को भी और बड़ों को भी। तो उनमें ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। ये ब्रोंक्यूल जो कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, ऐसे हुई होती है जिनकी वजह से सांस लेने में बच्चों को दुश्वारी होती है, या छाती से उनकी जो चेस्ट होती है उन आवाज़ें वगैरह आती हैं बलगम की वजह से, तो ये उनमें बहुत ही फ़ायदेमंद है। ब्रोंक्यूल्स को ये डायलेट करता है, यानी ब्रोंकोडाइलेटर के तौर पे काम करता है, सूदिंग इफेक्ट देता है और कफ से रिलीफ देता है। और अगर इसकी सही एग्जैक्ट की डोज़ की बात करूं तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूं इसके साइड इफ़ेक्ट। ये एक हर्बल प्रोडक्ट है, इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत माइनर है। साइड इफ़ेक्ट आपको पता तब होता है जब आप ओवर डोज लेते हैं। कोई भी अगर मेडिसिन या ड्रग्स आप ओवर डोज लेंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट होंगे, लेकिन अगर आप ये हर्बल है, इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत कम होते हैं और बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और दूसरा, जैसे अब सर्दियाँ सीज़न वगैरह है तो इसमें बच्चों को काफ़ी खांसी वगैरह रहती है, छाती ख़राब होती है, छाती से आवाज़ें आती हैं, तो उस कंडीशन में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसकी जो सही डोज़ है, इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है वो इतने ख़ास नहीं है। हर्बल प्रोडक्ट है, अगर ओवर डोज़ लेंगे तो मोस्टली शायद बच्चों को मोशन वगैरह थोड़े से हों, लेकिन इतने कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं है इसके। और अगर इसकी डोज़ की बात करूँ तो ये इसके ऊपर भी लिखा हुआ, आप इसके ऊपर पढ़ कर भी बच्चों को इस्तेमाल करवा सकते हैं। जो 6 मंथ से 5 ईयर्स वाले बच्चे हैं उनको आप 12 से 14 कतरे, ड्रॉप्स लिखे हुए हैं, ड्रापर नहीं है, 12 से 14 कतरे आपने देने हैं 3 टाइम्स, यानी 12 से 14 कतरे आपने बच्चों को पिलाने हैं। दिन में 3 मरतबा पिला सकते हैं, या जब उनको मसला हो तब पिला सकते हैं। इसको आप जिनके घर में बच्चे हैं उनको ये घर में लाजमी रखना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इसको यूज़ करने के बाद इंशाल्लाह आपको फ़ायदा भी होगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।